गाइस, क्या आपके भी सैमसंग मोबाइल में साउंड की प्रॉब्लम आ रही है? तो देखिए, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कुछ स्टेप्स जिससे आप इस प्रॉब्लम को अपने फोन में ठीक कर सकते हो। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, इसे ठीक करने के लिए आपको क्या करना है, आपको अपने फोन की सेटिंग्स में चले जाना है। अब देखिए, आपको यहाँ पर एक साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन दिखेगा, आपको इस ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। अब देखिए, साउंड एंड वाइब्रेशन में जाने के बाद अब आपको यहाँ पे ऊपर की तरफ 3 ऑप्शन दिख रहे होंगे। अब देखिए, आपको यहाँ से चेक कर लेना है, आपका यहाँ से साउंड वाला ऑप्शन सिलेक्ट होना चाहिए। अगर आपका यहाँ से म्यूट सिलेक्टेड है तो आपको यहाँ से साउंड वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। अब देखिए, आपको यहाँ पे थोड़ा सा नीचे की तरफ एक वॉल्यूम का ऑप्शन दिखेगा, अब आपको यहाँ पे वॉल्यूम वाले ऑप्शन में चले जाना है। अब देखिए, वॉल्यूम में जाने के बाद अब आपको यहाँ से चेक कर लेना है कि आपकी फोन की कोई भी वॉल्यूम यहाँ से लो पे ना हो। अगर आपको यहाँ पे कोई भी वॉल्यूम का ऑप्शन यहाँ पे लो दिखा रहा है तो आपको यहाँ पे एक एक करके सारे ऑप्शंस को बढ़ा लेना है। अब देखिए, इन ऑप्शंस को बढ़ाने के बाद अब आपको यहाँ से बैक चले जाना है। अब देखिए, आपको यहाँ पे साउंड एंड वाइब्रेशन वाले पेज पे थोड़ा सा नीचे की तरफ ही एक डू नॉट डिस्टर्ब का ऑप्शन दिखेगा, आपको इस ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है और यहाँ से देखिए चेक कर लेना है कि आपका यहाँ पे डू नॉट डिस्टर्ब वाला ऑप्शन ऑन ना हो। अगर आपके फोन में ये ऑप्शन ऑन है तो आपको इसे यहाँ से बंद कर लेना है। और देखिए, आपको यहाँ पर एक स्लीपिंग का ऑप्शन दिखेगा, अगर आपके फोन में ये भी ऑप्शन ऑन है आपको यहाँ से इसे भी बंद कर लेना है। अब देखिए, ये सब सेटिंग्स करने के बाद अगर अभी भी आपकी प्रॉब्लम ठीक नहीं हुई है तो देखिए, अब आपको क्या करना है, अब आपको अपने फोन की सेटिंग्स में दोबारा से चले जाना है और देखिए यहाँ पे सर्च में जाके सर्च करना है रीसेट। अब देखिए, जैसे आप यहाँ पे रीसेट सर्च करोगे आपको यहाँ पर एक रीसेट ऑल सेटिंग्स का ऑप्शन दिखेगा। देखिए, इस ऑप्शन से क्या होगा, सिर्फ आपके फोन की सेटिंग्स ही रीसेट होंगी, आपके फोन से कुछ भी डिलीट नहीं होगा। अब आपको यहाँ पे इस ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है और यहाँ पे फिर से रीसेट ऑल सेटिंग में चले जाना है। अब आपको यहाँ पे रीसेट सेटिंग्स पे क्लिक कर लेना है और यहाँ पे अपने फोन का स्क्रीन लॉक डाल देना है। अब आपको यहाँ पे फिर से रीसेट पे क्लिक कर लेना है। अब देखिए, जैसे आप यहाँ पे रीसेट पे क्लिक करोगे अब आपके फोन की सेटिंग्स यहाँ से रीसेट हो जाएंगी और आपके जो फोन की साउंड की प्रॉब्लम है वो ठीक हो जाएगी। अब आप जैसे अपने फोन में कोई भी साउंड प्ले करोगे या यूट्यूब पे कोई भी कंटेंट को प्ले करोगे आपके फोन में साउंड आना स्टार्ट हो जाएगा। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल सब्सक्राइब कर लेना। तो मिलते हैं अगली वीडियो में।